अभी मैं बेसन की कोकी की तैयारी कर रही हूँ। आपको मैंने आटे की कोकी दिखाई है सेम, पर बेसन की हम थदरी में बनाते हैं। डालूंगी वही अनियन, ग्रीन चिल्ली, ग्रीन कोरिएंडर, नमक, तेल। तो टेस्ट अलग होएगा, वो तो आपको बना के खाना पड़ेगा तब मालूम पड़ेगा आपको। आपको कोकी नहीं खाना है तो आप पकोड़े बना लीजिए बेसन के। हरी मिर्ची, ग्रीन कोरिएंडर, इनको धो लेती हूँ। ग्रीन कोरिएंडर डाला इसमें। हरी मिर्ची बिल्कुल पतली पतली काट लीजिए, मोटी काटोगे तो मुंह में आएगी। अनियन पतला पतला। तो मैं थोड़ा किचन साफ करूँगी, ये सब हटा दूँगी। एक चमचा एक कोकी के लिए एक्चुअली बस है। अभी ये मैंने डाल दिया है अनियन। अभी मिक्स कर दीजिए। मैं इसमें 1 स्पून आटा भी डाल देती हूँ क्योंकि बेसन थोड़ा बस। अभी इसमें सॉल्ट डालना है। सॉल्ट तो अंदाज से ही डालना है आपको। आपको रेड चिल्ली थोड़ा चाहिए तो भले डाल दो, अगर थोड़ा चटपटा चाहिए तो ज़ीरा पाउडर। अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए सॉल्ट वॉल्ट को। अभी इसमें भी मोन पड़ेगा जैसे कोकी में पड़ता है, थोड़ा कम ही डालिए तो अच्छा तरह बेल सको आप। ये देखिए, इसको भी बहुत नरम नहीं करना तो अच्छा नहीं पकेगा। ठीक ठीक। अभी इसको 10 मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे, फिर आके बेलेंगे। अभी हो गया है 10 मिनट। अभी मैं बनाने जा रही हूँ। इसको भी आप पतला पतला नहीं बनाइए। पर फिर भी आपको साइड बनाना पड़ेगा। रखने के बाद इसको कर देंगे छेद। अंदर बाहर पकना चाहिए। जब दोनों तरफ अच्छी तरह पक जाए फिर आप तेल डालिए अच्छी तरह, जितना आपको चाहिए। ये देखिए पक रहा है बराबर।
इसको अच्छी तरह पकाना, कच्चा मत छोड़ना। अच्छी तरह चारों तरफ से पक जाना चाहिए। कलर देख रहे हो, मीन्स अच्छी तरह पक गया है। फिर निकालूंगी इसको। दाना सजा, अच्छा, ये देखिए बन गई हमारी एक कोकी।